सो हेलो गाइस, मैं उम्मीद करता हूँ आप सब लोग होंगे बहुत ही बढ़िया और एंजॉय कर रहे होंगे अपने घर पे मेरी वीडियोस को, और जो भी आप अदर कंटेंट वॉच करते होंगे वो सब एंजॉय कर रहे होंगे। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ ये गेमिंग पीसी जो कि बिल्कुल नहीं है। हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, ये एक गेमिंग पीसी नहीं है। तो मैं ये वीडियो उन लोग के लिए लेके आया हूँ जो डे टू डे डेली नॉर्मल वर्क यूज़ के लिए पीसी लेना चाहते हैं और कुछ गेमिंग की तरह लगे हो, क्योंकि इसमें लाइट वाइट सब लगे हैं। आप देखते हैं 3 फैंस लगे हुए हैं। अभी मैं आपको खोलूँगा, बट उससे पहले आप देखिए इसके कुछ शॉर्ट्स, और वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं अपने आप को एक चैलेंज करने वाला हूँ और आप लोग से उम्मीद है कि आप लोग भी इसमें मुझे साथ देंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। 2, 3। सो फाइनली गाइस, ये 26,000 का नॉन गेमिंग पीसी जो कि मैंने बुल किया था दिसंबर में। चलिए पहले मैं आपको इसकी स्पेक्स दिखा देता हूँ। पासवर्ड डालते ही देखिए मैंने पासवर्ड डाल दिया है, और यहाँ पे अपने इंडिया का फ्लैग आ चुका है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। ऑलवेज वी आर इंडियंस एंड सल्यूट टू द फ्लैग। एंड ऊपर भी रखा हुआ है हमारे पास फ्लैग, एंड एक भगवान की मूर्ति और एक कछुआ। और बाकी इसके अंदर भी हम लोगों ने कुछ सामान रख रखा है। बाहर से जो एसेसरीज आ रही थी, मतलब इसका ऑप्शनल सामान रखने की बहुत महंगी थी। शॉप वाले ने खुद ही मना कर दिया कि आप ये सामान रखिए कुछ भी। तो मेरे पास जो ऐसे छोटी मोटी चीज़ें रखी थी मैंने वही रख दी, और इससे पीसी काफ़ी अच्छा लग रहा है। अभी कैमरे में तो जज नहीं हो पा रहा है, बट रियल लाइफ में आप देखेंगे तो बहुत अच्छा लगता है। सो गाइस, फाइनली मैं आपको इसकी स्पेक्स चेक करा देता हूँ। सिंपली आपको जाना कुछ नहीं है, प्रॉपर्टीज़ में ईजिली, और विंडो 11 इंस्टॉल्ड है इसमें। और अब बात करते हैं इसकी स्पेक्स की। तो आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। सो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, जेसवाल्स पीसी जो इसका नाम है, मतलब और इंटेल कोर i5-10400 CPU, 2.9 गीगाहर्ट्ज़ की इसकी फ्रिक्वेंसी है, 8 GB की रैम है, जिसमें से कुछ इतनी यूजेबल है 7.8 GB, एंड प्रोडक्ट ID स्मार्ट टाइप, ये सब विंडो अपडेट्स एंड ये सब कंट्रोल्स दिए हुए हैं। तो बेसिकली मैंने ये दिसंबर में लिया था, और वहाँ पे मेरे पास 2 ऑप्शन से, या तो मैं इंटेल का i5 10 जनरेशन ले लूँ या तो 11 जनरेशन ले लूँ। दोनों एक ही मदरबोर्ड पे बेस्ड थे, और कुछ 1 से 2 हज़ार रुपये का डिफरेंस था दोनों के बीच में। सो ऐसा हुआ कि शॉप पे जो शॉप वाला भी था वो भी कह रहा था आप इसमें से दोनों के स्पेक्स कंपेयर कर सकते हैं। 10 जनरेशन और 11 जनरेशन में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, लिटिल बिट 1-2 गीगाहर्ट्ज़ यानी फ्रिक्वेंसीज का डिफरेंस है, ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है। तो मैंने सजेस्ट किया उस समय, और थोड़े से हाथ भी टाइट थे, मतलब क्योंकि हम लोगों ने उस समय लैपटॉप भी लिया था, और क्योंकि हम 2 लोग हैं, और आप तो जानते ही होंगे एक लैपटॉप और एक CPU लेना एक टाइम पे पॉसिबल नहीं हो सकता है। बजट बहुत ज़्यादा बन गया था। मैं फाइनल बिल भी आपको बताऊंगा कितने का हुआ है, और मुझे एक एक पार्ट कितने का पड़ा है। बस मुझे 26,000 का CPU पड़ा है। आप जो मॉनिटर देख रहे हैं ये ओल्ड है, तो ये उसमें इंक्लूडेड नहीं है। तो आप इसे बिल्कुल भी मत समझिएगा, ना कीबोर्ड ना माउस, सिर्फ ये CPU, खाली जो कैबिनेट विद उसके अंदर जो भी कंपोनेंट्स है वो सब लगे हुए हैं। तो यहाँ पे GTA 5 भी चल जाता है। मैं आपको GTA 5 रन करके दिखा देता हूँ पहले, और उसकी सेटिंग्स भी दिखा दूँगा कि सेटिंग्स पे चल जाता है। सो GTA 5 पर रन कर लेते हैं। पहले बता देता हूँ, ये गेमिंग पीसी नहीं है, ये नॉन गेमिंग पीसी। डे टू डे वर्क टास्क करने के लिए आपको एक्सेल वर्कशीट या नॉर्मल एडिटिंग करनी है, जो छोटी मोटी एडिटिंग होती है, फ़ोटोज़ को क्रॉप करना, उस पर अच्छे खासे फिल्टर्स लगा देना, फिल्टर्स को इम्प्रूव करना, ये सब थोड़ी मोटी एडिटिंग हो जाती है। और एक्सेल तो बढ़िया चल जाता है। ऑफिस भी बढ़िया से यूज़ हो जाता है, सारे इसके पावर पॉइंट सब कुछ, और मल्टीटास्किंग के लिए भी सही है। अभी बाकी मुझे जब से मैं यूज़ कर रहा हूँ मुझे कोई भी लैग वैग नहीं मिला है इसको देखने का। बाकी इसे कट करता हूँ और जल्दी से गेम दिखाता हूँ आपको। थोड़ी सी आवाज़ बढ़ा देता हूँ मैं। GTA 5 लवर्स, आवाज़ तो जानते ही होंगे। सो यहाँ पे माउस कर्सर आ चुका है। सेटिंग्स में आते हैं, हम आपके सामने ही लगाते हैं सेटिंग्स, जो भी सेटिंग्स हैं। ग्राफिक्स में जाएंगे, देखिए पहले तो फुल स्क्रीन लगाएंगे। फुल स्क्रीन सेट हो गया है, एंड रेजोल्यूशन सेट कर लेते हैं। रेजोल्यूशन हम लोग सेट करते हैं 1280x720, जिससे आपका बहुत अच्छा चलता है। आप 768 भी कर सकते हैं। इन दोनों में रेजोल्यूशन पे हैंग नहीं करता है, मतलब बिल्कुल भी। और इसके ऊपर आते हैं, थोड़ा सा हैंग कर जाता है, रेजोल्यूशन इतना सपोर्ट नहीं कर पाता है, बट इतना सपोर्ट कर लेता है। और मेरा जो ये मॉनिटर है वो भी 720p है। मैं हालांकि मैं सोच रहा हूँ कि ले लूँ एक 1080p, बट उसके लिए मुझे अपना एक CPU बेचना है। तो अगर कोई भी आप में से लेना चाहता है तो मुझे कमेंट कर दीजिएगा। मैं जो भी जेन्युइन कमेंट्स होंगे उनको पढ़ के, जो भी
तो इसके लिए रेडी होगा मैं उसे ज़रूर से ज़रूर कांटेक्ट कर लूँगा। अब चलिए अप्लाई कर देते हैं सेटिंग्स को, और सेटिंग्स को अप्लाई करके मैं गेम खेल के तो आपको नहीं दिखाऊंगा, मैं सीधे आपको बेंचमार्क करके दिखा देता हूँ। बेंचमार्क से सब कुछ क्लियर हो जाएगा कि कितने फ्रेम रेट्स आ रहे हैं। तो देखिए, और गेम सिर्फ 52 से 55 सेकंड्स में खुल जाता है, तो काफ़ी फास्ट है। मतलब देखा जाए तो बिना ग्राफिक के। तो आप देख सकते हैं 20 FPS अप्रॉक्स चल रहा है, तो इसमें 12-15 मतलब 10 से 20 के बीच में चलेगा, तो गेम चल जाएगा। स्मूथली नहीं चलेगा उतना, बट चल जाएगा खेलने के लिए। तो जो एक हार्डकोर गेमर होते हैं उनके लिए तो नहीं है, ये मैंने पहले ही बताया था। और बाकी मैंने इसमें बैटलफील्ड 5 भी टेस्ट किया हुआ, अच्छा सा चल गया था, बट बीच बीच में लैग कर जा रहा था जब जहाँ पे हाई रिस्पॉन्सेस आ रहे थे, पर थोड़ा बहुत बैटलफील्ड 5 चल गया था। बाकी देख सकते हैं FPS तो ठीक ठाक आ रहे हैं। चलिए फाइनली बात कर लेते हैं ये किसको लेना चाहिए या किसको नहीं लेना चाहिए। बात कर लेते हैं ये किनको लेना चाहिए या किनको नहीं लेना चाहिए, क्योंकि इसका बजट जो है 26 के है, और इसकी प्राइसिंग जो है मैं एक एक करके अभी आपको बताने वाला हूँ। बट उससे पहले बता देता हूँ आप में से किसको लेना चाहिए। तो ये उन लोगों के लिए है जिन लोग को बिल्कुल हैवी टास्क तो नहीं करना है, मतलब कि मीडियम टास्क के लिए है। मीडियम और नॉर्मल टास्क इसमें ईजिली हो जाएंगे। आपके माइक्रोसॉफ्ट स्टूडेंट रिलेटेड जो भी वर्क्स होते हैं, कोडिंग और वर्चुअल एंड्रॉइड स्टूडियो के लिए भी ये चल जाएगा। आपको बस रैम सेटअप करनी पड़ेगी बड़ी सी। और वीडियो क्वालिटीज़ की बात कर लेते हैं तो हाई रेस वीडियो चल जाएंगे इसमें। बट मेरा डिस्प्ले जो है आप ये देख रहे हैं 720 भी सपोर्टेड है, तो इस वजह से इस पर तो नहीं चल पाती है। लेकिन जब मैं 1080p मॉनिटर लूँगा तो उसका भी एक शॉर्ट्स में डाल दूँगा वीडियो, आप वो भी देख सकते हैं। बाकी आपको फाइनल प्राइसिंग दिखा देते हैं मुझे कितने का पड़ा। मैंने कब लिया, मैंने दिसंबर में लिया था 2020, और आज है 17 तारीख 9वां महीना और 2023। तो उस हिसाब से अभी मुझे 8 से 9 महीने हो चुके हैं मे बी। सो मेरा एक्सपीरियंस अच्छा, लैग तो बिल्कुल नहीं किया है इसने। और जिस प्राइस पे आया है उसमें अगर आपको GTA 5 बड़ा इतना बड़ा गेम चला देता है, और साइबरपंक भी मैंने खेला था बिल्कुल, वो तो लैग करके बंद ही हो गया, मतलब क्रैश हो जाता है, बंद तो नहीं होता है CPU, इतना तो लोड उठा सकता है। और बैटलफील्ड 5 भी खेला था मैंने, वो भी चल गया था। क्रिकेट वाले गेम भी चल जाते हैं, मतलब एक नॉर्मल डे टू डे गेमिंग अगर आपको करनी है बिल्कुल तो 1 से 2 घंटा जिसमें आप बोर नहीं होते तो वो कर सकते हैं। बाकी बढ़िया है। आपको कैसा लगा ये नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए, और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए अगर उनको भी एक नॉन गेमिंग पीसी लेना है अपने लिए। तो गाइस कुछ ऐसा बिल है, देख सकते हैं आप पूरा एक प्राइस दिख रही होगी। मैं इसका स्टिकर स्क्रीनशॉट भी लगा दूंगा। चलिए मैं जल्दी से आपको एक कंपोनेंट की प्राइस बता देता हूँ, बिना टाइम वेस्ट किया आपका। तो जो इंटेल कोर i5 CPU है मुझे पड़ा था 11,700 का उस समय, और ये 10th जनरेशन का प्राइस बता रहा हूँ मैं आपको। और जो हम गीगाबाइट मदरबोर्ड की बात कर लेते हैं आज 410 SR की, तो 5,600 का पड़ा मुझे। 8GB DDR4 3200 मेगाहर्ट्ज़ मुझे पड़ी है 1900 की। बट अब मैं आपको कहूँगा कि 3200 मेगाहर्ट्ज़ रैम मत लीजिएगा। 10th जनरेशन की जितने भी प्रोसेसर है वो 2666 मेगाहर्ट्ज़ की रैम फ्रिक्वेंसी ही सपोर्ट करते हैं, तो एक्स्ट्रा पैसा वेस्ट करने से कोई मतलब नहीं है। और वो फ्रिक्वेंसी मतलब कि आप रैम लगाते हैं 3200 मेगाहर्ट्ज़ की, तो वो प्रोसेस को थोड़ा डाउन कर देते हैं, एक्चुअल प्रोसेस नहीं दे पाते हैं। और अगर बात कर लेते हैं 500GB NVMe की, तो वो भी मुझे पड़ गई थी 3200 की। और एक कैबिनेट लिया था मैंने 3200 का। और इस कैबिनेट में खास बात क्या है कि इसमें मुझे फैंस तो इनबिल्ट मिल ही गए थे, और उसके साथ में SMP मैंने अलग से लिया था। और जो इसमें हेडफोन वाला माइक जैक होता है वो इसके लिए एक्सटेंशन यूज़ नहीं करना पड़ता है, जो एक बढ़िया बात है, वरना एक्सटेंशन केबल लगानी पड़ती है। मेरे पास एक्सटेंशन केबल है भी, बट अब उसका कोई यूज़ नहीं है, एक ही पोर्ट से सारा काम हो जाता है। सो जूम वीडियो कॉल के लिए भी अच्छा है। और अगर पावर सप्लाई की बात कर लेते हैं एंड में, तो 1100 रुपये की आती है। सो यही सब कुछ डिटेल्स थी। आप भी अपने लिए कोई पीसी बनाना चाहते हैं तो मुझे नीचे जीमेल कर सकते हैं, मेरे जीमेल पे जाके, या इंस्टाग्राम पे DM कर दीजिएगा, या आपको नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिए। ईजिली मैं आंसर कर देता हूँ मोस्ट ऑफ द कमेंट्स को जो जेन्युइन होते हैं। और प्लीज़ जेन्युइन कमेंट्स करिएगा, क्योंकि मुझे जेन्युइन कमेंट के आंसर देने में भी अच्छा लगता है, और जो क्वेश्चन रियली पूछे आते हैं मुझे उसको बताने में भी अच्छा लगता है। सो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ रहे होंगे। तो गाइस फाइनली अगर आप लोग के जो भी डाउट्स है वो अगर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करते हैं उसका जवाब नहीं मिल पाता है, वैसे मैं अधिकतर क्वेश्चन का जवाब दे देता हूँ। तो आप मुझे उसके लिए इंस्टाग्राम पे DM कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम ID है akshat_7 और स्नैप पे भी फॉलो कर सकते हैं। और जो भी जेन्युइन कमेंट्स होंगे मैं उसका आंसर दूंगा, क्योंकि मेरे पास जितने भी जेन्युइन कमेंट्स आए अभी तक मैंने सभी का आंसर दिया है। आप जाके चाहे यूट्यूब कमेंट्स में जाके चेक कर सकते हैं। सो आप लोग बिल्कुल कमेंट करके पूछिए जो आपके डाउट्स हैं, मैं क्लियर करने की पूरी कोशिश करूँगा। जो नहीं हो पाता है मैं उसे भी ट्राई करता हूँ कि कहीं से सर्च करके आप लोग के लिए क्लियर कर दूँ।
तो फाइनली गाइस मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग को ये वीडियो आया होगा बहुत ही पसंद। और चलिए इस बार कहते हैं 500 सब्सक्राइबर, मुझे उम्मीद है आप सब लोग करवा देंगे। और 500 सब्सक्राइबर होने पे एक अलग से चैलेंज आएगा जो यूट्यूब चैनल पे एकदम आपको भी देख के और अच्छा लगेगा। और उस चैलेंज को आप लोग कहेंगे कि दोबारा से वो चैलेंज करिए, तो वो 500 सब्सक्राइबर होने पे ही चैलेंज आएगा। और वो एक हेल्पफुल चैलेंज है, मतलब बहुत से लोगों की हेल्प भी हो सकती है उसमें। सो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग करवा देंगे। और आप लोगों ने जो जब मैंने बोला 200 सब्सक्राइबर से 400 सब्सक्राइबर के बीच जो हुए हैं उसके लिए भी बहुत बहुत थैंक यू आप लोग का। अगर आप इस सपोर्ट करते रहेंगे ऐसे, मैं ऐसी और भी वीडियोस लाता रहूँगा अमेजिंग। और चलिए मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।